आगे जाना है। इसका थोड़ा सा सूख गया और पूरा पुराना था ये। हाँ कोई बात नहीं, पूरा ही पूरे चल इस पूरा लीटर डाल लेता हूँ ना, क्या है जबरदस्त। खत्म पूरा निकला शापर का कासा रहते मैं बोल कर लेता हूँ राजा तो मुझे तो पकड़ दे चढ़ गई ये दे दी साला आगे कर देंगे मुझे खराब आ गया समझ वो कपड़ा मार दे वापस पेंट कोट इसका घुमाओ पे इस तरह कर मारे नहीं सही लेकिन तुझे चुप चलो जी किधर से बैठेगा इधर चुप अपना चक्का मार थोड़ा चक्का मार